हाय फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल जेटेक गुरु में। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि अगर आपके फ़ोन की स्क्रीन जो अपना टच होता है वो काम नहीं कर रहा है अपने मोबाइल का, तो उसको कैसे सुधार सकते हैं। हम हार्डवेयर से तो सुधार नहीं सकते, पर हम सॉफ्टवेयरली जितना हो सके उतना सुधार सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे सुधारें। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो जल्द से जल्द और आपको बता देते हैं कि कैसे हम अपनी स्क्रीन को सुधार सकते हैं। पूरी तो नहीं सुधार सकते, पर जितनी हो सके हम उतना ट्राई करेंगे। उसके लिए आपको प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है टच स्क्रीन रिपेयर। ये इजीली प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। इसे ओपन करते हैं, स्टार्ट करते हैं। इसमें देखिए 4 क्वाड्रेंट आ चुके हैं। उसमें जो नोटिफिकेशन बताए हैं उसको पढ़ लीजिए आप। सिंपली इस पर टैप करना है, कोई प्रेस नहीं करना है। एरिया 2 फॉर सैंपल रिस्पॉन्स टाइम कलेक्शन बोल रहा है। ऐसे ही 3 बार टेस्ट करना होगा। क्या बोल रहा है, योर टच स्क्रीन रिस्पॉन्स टाइम हैज़ बीन रिड्यूस्ड बाय 7 ms। तो इस पर नीचे रेड इसमें भी कहा है कि वी रिकमेंड यू रिस्टार्ट द डिवाइस फॉर बेस्ट रिजल्ट। तो आप इसे क्लोज कर दीजिए और सिंपली पैकअप क्लीन कर दीजिए और रिस्टार्ट कर दीजिए मोबाइल। रिस्टार्ट करने के बाद आपको देखना स्मूथ चलने, आपका मोबाइल स्मूथ चलने चलेगा।